टू द बॉटम। तो सबसे पहले जो माउथ ओपनिंग होती है, उस माउथ ओपनिंग के पास स्लेवरी रिजर्वायर होगा सबसे ऊपर, सॉरी स्लेवरी ग्लैंड होगा। उस स्लेवरी ग्लैंड से स्लाइवा सीक्रेट होकर एक रिजर्वायर में फिल होगा जिसको कहेंगे स्लेवरी रिजर्वायर, और ये स्लेवरी रिजर्वायर ओपन होगा माउथ के ऊपर, जिसके पास डिफरेंट एंजाइम्स होंगे। काइटिन को डाइजेस्ट करने वाला काइटिनेज एंजाइम, सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने वाला सेल्यूलोज एंजाइम, माल्टोज या लैक्टोज को डाइजेस्ट करने वाला लैक्टेज एंजाइम। ये ऐड करेगा जो खाना वो खाएगा। एज वी नो कि ये ओमनिवोरस होता है, ये छोटे मोटे कीड़ों को भी खाता है, साथ साथ ये हर्बीवोरस भी होता है। फर्दर वो माउथ कैविटी ओपन होती है फेरिंक्स में, फेरिंक्स ओपन होता है ऑसोफेगस, देन इट ओपन्स इनटू अ चैम्बर, ब्रॉडर चैम्बर इज कॉल्ड द क्रॉप रीजन। ये क्रॉप रीजन फर्दर एक चैम्बर में होता है गिजर्ड, जिसके पास 6 to 8 चाइटेलियस मिलेट होते हैं, उसको टीथ कहते हैं। इनका काम ग्राइंड करना होगा। फर्दर इसके नीचे 6 to 8 ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होते हैं जिसको कहते हैं हेपेटिसिका। ये एज ए लीवर या डिस्टिक ग्लैंड का काम करता है। ये कुछ सिक्रेशन को सिक्रेट करेगा, कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिव एंजाइम्स, प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम, प्रोटीएसेस, ट्रिप्सिन, पेप्टाइडेसेस, लिपिड डाइजेस्टिव एंजाइम, लैक्टेसेस का सिक्रेशन करेगा। तो इस रीजन में यहां से यहां तक मिडगट, जिसको हम मेसेंट्रॉन भी कहते हैं, मिडगट और द मेसेंट्रॉन, इस रीजन में डाइजेशन होगा। फर्दर डाइजेशन होने के बाद ये फूड पार्टिकल्स मूव करेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो जहां पर मिडगट और हाइगट का डाइजेशन होता है, वहां पर कुछ फेलाइट स्ट्रक्चर्स होते हैं, इसको मैल्पिडियम ट्यूब्यूल्स कहते हैं। इट इज अ एक्सक्रीटरी ऑर्गन ऑफ द कॉकरोच। फर्दर जो अनडाइजेस्टेड फूड होगा वो इंटर करेगा हाइगट रीजन में, दैट ओपन्स इनटू द इलियम, इलियम opens into the colon and colon opens into the rectum, and through rectum the undigested food discharged to the external medium। तो हमने ये एक डायग्राम में, बहुत इजी डायग्राम है, बहुत इजी टॉपिक है, बस आपको क्या याद रखना है। सबसे ऊपर स्लेवरी ग्लैंड, स्लेवरी रिजर्वायर, वो माउथ में ओपन हुआ, माउथ ओपन होता है फेरिंक्स, देन ऑसोफेगस, देन क्रॉप रीजन। क्रॉप रीजन नीचे एक ट्यूब्यूल होती है जिसको कहते हैं गिजर्ड। गिजर्ड अंदर 6 चाइटेलियस प्लेट्स जो ब्लड का काम करता है, और ये ग्राइंड करेगा फूड पार्टिकल्स को। फर्दर यहां तक ब्लड का रीजन खत्म हो जाता है, यहीं पर हेपेटिसिका होगी। हेपेटिसिका से कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम का सिक्रेशन होगा। फर्दर फूड इंटर करेगा मिडगट रीजन में, यहां पर डाइजेस्टिव एंजाइम उस फूड पार्टिकल्स पे, जो ग्राइंडिंग फूड पार्टिकल्स है उस पर एक्ट करेगा, उनको ब्रेक डाउन करेगा सेंट्रल मॉलिक्यूल्स में। तो मिडगट, जिसको मेसेंट्रॉन भी कहते हैं, यहां तक डाइजेशन कंप्लीट रहता है। बाकी का फूड पार्टिकल्स अनडाइजेस्टेड रहता है, जो वो नीचे इंटर करता है इलियम रीजन में। जंक्शन आता है इलियम एंड मिडगट। कुछ फेलाइट स्ट्रक्चर को कहते हैं मैल्पिडियम ट्यूब्यूल, एक्सक्रीटरी ऑर्गन ऑफ द कॉकरोच। फर्दर इंटर करेगा कोलन, रेक्टम, रेक्टम के थ्रू जो फूड पार्टिकल डिस्चार्ज का बाहर करेगा। अब अगर बात करूं सेम वे कौन से एंजाइम के क्या क्या फंक्शन था, अलग अलग बॉडी पार्ट में अलग अलग काम। तो सबसे पहले स्लेवरी ग्लैंड के पास जो एंजाइम्स हैं काइटिन को डाइजेस्ट
स्टोरी फूड नीचे पास आउट होता है गीजर में। तो गीजर हियर द 6 Chinese plates are placed called the teeth। इनका काम क्या होता है, ये फूड पार्टिकल्स को ग्राइंड करेंगे फॉर द फूड प्रोसेस मीसेंट्रॉन या मिड ब्लड रीजन में। यहाँ पर कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो प्रोटीन्स को कार्बोहाइड्रेट को फैट को डाइजेस्ट करेंगे, वो एंजाइम्स या प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम ट्रिप्सिन, प्रोटीएजेस एंड पेप्टाइडेजेस। कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम लैक्टेसेस या लैक्टेस, इनवर्टेस एंड माल्टेस। लैक्टेस, इनवर्टेस एंड माल्टेस। और लिपिड को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम होगा लैक्टेस। तो ये इस तरीके से डाइजेशन कंप्लीट हो जाता है कॉकरोच। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम ऑफ द कॉकरोच, जिसमें हम देखेंगे देयर द ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, कोई ट्यूब नहीं होता, ब्लड सीधे विसरल कैविटी में इंटर करता है माउथ से, फिर माउथ से विसरल कैविटी में कंट्रैक्शन होगा एल्वेओलस में, फिर ऑर्चेट से ब्लड जाएगा हार्ट में, और से फिर चेंबर है जो कि 30 और फिर मूव करेगा माउथ में। इस तरह माउथ विसरल कैविटी हार्ट, माउथ विसरल कैविटी हार्ट, इस तरीके से ब्लड सर्कुलेट करता रहता है।